50% से ज्यादा जमीन पर अगर किसी का क्लेम है एनक्रोचर के कॉलम में तो वो गवर्नमेंट है। सर ये किसी की जागीर नहीं, ये मेरी जागीर नहीं, मेरे बाप की जागीर नहीं, किसी के बाप की जागीर नहीं, ये अल्लाह की अमानत है। मुसलमानों के लिए है, बेवाओं के लिए है, यतीमों के लिए है, गरीबों के लिए है, बीमारों के लिए है, तालीम के लिए है, खुशहाली के लिए है। लेकिन लोग लूट रहे हैं और खा रहे हैं जमीन को। आज मुझे क्या मिला सर? गच्ची बोली, बड़े बड़े टावर्स, आईएसबी, ईमार, विप्रो, माइक्रोसॉफ्ट कहां पर है? वक्फ की जमीन। टीआरएस तेलंगाना बनने से पहले पार्टी थी सुप्रीम कोर्ट में मेरे साथ थी, मैं भी पार्टी था। हाई कोर्ट में भी हम पार्टी थे, यह बोलकर कि हुसैन शाह वली की दरगाह की 1600 एकड़ वक्फ की जायदाद है। लेकिन हुकूमत में आने के बाद टीआरएस क्यों खामोश है? मैं पूछना चाहता हूं, क्या आप नहीं देंगे वो जमीन? हुकूमत में आने से पहले लड़े, हुकूमत में आने के बाद अनजान, खामोश। अरे मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उन बिल्डिंगों को निकाल दो, मैं नहीं कह रहा हूं कि वो माइक्रोसॉफ्ट को फेंक दो, मैं नहीं कह रहा हूं कि ईमार को हटा दो। मैं यही कह रहा हूं कि अगर वो हमारी जमीन है तो उसके बराबर की कहीं खुली जमीन, उतनी नहीं तो सही कम से कम उसकी आधी या आधी की आधी दे दो, ले लेंगे। या कुछ किराया दे दो हमको, वो भी ले लेंगे। लेकिन वो भी नहीं। बाबा शरफुद्दीन साहब की पहाड़ी की दरगाह 3000 एकड़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट में चले गई सर आई फॉट एंड आई वुड से दैट आई वुड ऑलवेज रिमेंबर few leaders in my life. One is YS Rashekar Reddy, and the other leader I would say, who I will never forget, I would say they are the friends of Muslims and the minorities, is KCR Saab. Sir, Rashekar Reddy at that time when I fought in the house of Andhra Pradesh, he said, Akbar, don't scream so much. What do you want? I said, sir, give me my land. When I gave the calculation, he said, how many acres? Sir, acquiring is different. The land which was not acquired is also not available. Kindly give me the land which has not been acquired. Sir, he passed a GO. He passed a GO saying that what Akbar is saying is right. And 85 acres of land was given to Waqf board. Sir, आज वो 85 एकड़ पे 50 एकड़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट की दीवार के बाजू में है सर, वहां पे कब्जा हो रहा है। वक्फ बोर्ड क्या कर रही? कुछ नहीं कर सकती। चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि जुडिशियल पावर्स देंगे वक्फ बोर्ड को। कब देंगे? सब लुटने के बाद देंगे, जब कुछ नहीं रहेगा तब देंगे। कब देंगे? जुडिशियल पावर जब तक नहीं देंगे, जब तक हम कुछ नहीं कर सकेंगे। सर, मैं आपसे दरखास्त करूंगा, माइनॉरिटी वेलफेयर के डिस्कशन में और एक बात कहूंगा, केटीआर साहब से दरखास्त करूंगा आपके जरिए, जैसा आपने कब्रिस्तान के लिए जमीन दी है, और जमीन आना है, उसमें अब तक नहीं दी है, माबाकी दी दीजिए, और उसमें से थोड़ी जमीन शियाओं के कब्रिस्तान के वास्ते भी दे दीजिए, शिया हजरात की कब्रिस्तान के लिए। सर, मैं उम्मीद